नमस्कार दोस्तों। रेस्पिरेटरी सिस्टम या श्वसन तंत्र दोस्तों, ये सिस्टम हमारे शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है और इसी सिस्टम के थ्रू हम ऑक्सीजन हमारे शरीर के अंदर ले जाते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर ले जाते हैं। लेकिन आजकल बहुत ज़्यादा बीमारियां होने लगी हैं इस सिस्टम में, जैसे अस्थमा, जैसे ब्रोंकाइटिस, जैसे निमोनिया। बच्चों को भी होती हैं और बड़ों को भी होती हैं और हमारे बुज़ुर्गों को भी होती हैं। दोस्तों, क्या होम्योपैथी इस सिस्टम में बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है? कौन सी मेडिसिन इस सिस्टम में बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है? आज मैं इसी के बारे में कुछ बातें आपको बताऊंगा और कुछ बातें आपसे करूंगा। तो मैं डॉक्टर विक्रम, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। जब से पोल्यूशन बढ़ा है, जब से हम बड़े बड़े शहर में जाके रहने लगे हैं, चाहे वो दिल्ली हो, चाहे वो मुंबई हो, चाहे वो बेंगलोर हो, हमारे बच्चों को, हमें और हमारे बुज़ुर्गों को बहुत ज़्यादा रेस्पिरेटरी सिस्टम से रिलेटेड प्रॉब्लम होती है और बहुत ज़्यादा आम प्रॉब्लम है अस्थमा। दोस्तों, अस्थमा आजकल लगभग हर चौथे आदमी को होने लगा है, क्योंकि एलर्जी की कंडीशन बढ़ने लगी है। क्योंकि हम ज़्यादातर डस्टी जगह में रहते हैं, हम ज़्यादातर ऐसी जगह में रहते हैं जहाँ पर हमें एलर्जी होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। दोस्तों, अस्थमा में होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। दोस्तों, मैंने इस पे पहले भी वीडियो बनाया हुआ है, तो इस वीडियो के नीचे लिंक दे देता हूँ। वहाँ पर आपको सभी तरह की होम्योपैथिक मेडिसिन मिल जाएंगी जो कि अस्थमा में इफ़ेक्टिव हैं। बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं अस्थमा में। दोस्तों, एलोपैथिक सिस्टम में अस्थमा का क्योर नहीं है, सिर्फ आपको आराम लगेगा। लेकिन होम्योपैथिक सिस्टम से आपका अस्थमा पूरी तरीके से ठीक हो जाएगा। खासकर अगर आपके बच्चों को अस्थमा है तो ज़रूर मेडिसिन देनी चाहिए 6 महीने, 7 महीने, 1 साल तक, और अस्थमा पूरी तरीके से ठीक हो जाता है। उनकी एलर्जी भी पूरी तरीके से ठीक हो जाती है। दोस्तों बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है होम्योपैथी में कफ़ के लिए, चाहे वो एलर्जिक खांसी हो, एलर्जिक कफ़ हो, चाहे वो एलर्जिक ब्रोंकाइटिस के कारण हमें कफ़ हो, चाहे ब्रोंकाइटिस के कारण हमें कफ़ हो, चाहे वो नॉर्मल कफ़ हो जब हम ठंडा पी लेते हैं या कभी हम सरद गर्म हो जाता है तो हमें कफ़ हो जाता है। तो तीनों चारों कंडीशन में होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत ही इफ़ेक्टिव होती हैं। दोस्तों अलग अलग मेडिसिन्स होती हैं होम्योपैथी में कफ़ के लिए, चाहे वो इपिकॉक हो, जब हमें कफ़ बहुत ज़्यादा जम जाता हो और निकल ना रहा हो तो इपिकॉक बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। अगर सूखी खांसी हो तो ब्रायोनिया, कालीबिस्टैटी, हायोसैमस बहुत ही इफ़ेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन हैं जो कि सूखी खांसी के लिए हम आमतौर पे यूज़ कर सकते हैं। जस्टिशिया मदर टिंचर बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव मेडिसिन होती है खांसी के लिए। तो चाहे वो गीली खांसी हो, चाहे वो सूखी खांसी हो, आप जस्टिशिया मदर टिंचर दे दीजिए और उसमें आराम लग जाता है। तो होम्योपैथिक मेडिसिन रेस्पिरेटरी सिस्टम खासकर खांसी के लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव होती हैं और आपको ज़रूर ट्राई करना चाहिए। आजकल कुछ कफ़ सिरप भी आने लगे हैं जो आप यूज़ कर सकते हैं, जैसे वीज़ल मिक्सचर, जैसे अल्फ़ा कफ़। ये 2 कफ़ सिरप बहुत ही अच्छे हैं, घर पे रखिए। अगर आपको खांसी होती है या आपके बच्चों को खांसी होती है या बुज़ुर्गों को खांसी होती है तो आप ये कफ़ सिरप भी दे सकते हैं। दोस्तों अगर आप बहुत ज़्यादा सिगरेट पीते हैं उसके बाद आपको खांसी हो रही है तो मतलब आपको ब्रोंकाइटिस के कारण खांसी हो रही है और ये खांसी बंद नहीं होती, थोड़ा से ठसके आते रहते हैं हमेशा, और ये कंडीशन को हम ब्रोंकाइटिस बोलते हैं। दोस्तों इस कंडीशन के लिए भी होम्योपैथिक मेडिसिन बहुत ही इफ़ेक्टिव है, जैसे जस्टिशिया, जैसे एस्पिडोस्पर्मिया। तो अगर आपको सांस लेने में तकलीफ़ होती है, चलते फिरते रहते हैं तो उस समय आपको हाँफी आती है तो एस्पिडोस्पर्मिया बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। कफ़ बार बार आ रहा है तो जस्टिशिया बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। बायोकेमिक कॉम्बिनेशन नंबर 6 कफ़ के लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। ब्रोंकाइटिस के लिए भी बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। तो ये सब मेडिसिन्स आपको यूज़ करना चाहिए ब्रोंकाइटिस के कंडीशन में। अगर आपको ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम है, अभी तुरंत ब्रोंकाइटिस हुआ है, इन्फ्लेमेशन इन ब्रोंकस, उसके कारण आपको कफ़ बन रहा है, म्यूकस बहुत भरा हुआ है, तो इपिकॉक बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। एंटियम टार्ट बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। पल्सेटिला बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। तो आपको देखना पड़ेगा, थोड़े थोड़े लक्षण इनमें अलग अलग हैं, लक्षण के आधार पे आप मेडिसिन यूज़ करिए, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं। अगर आपको समझ में नहीं आए कि किस पोटेंसी में यूज़ करना चाहिए तो रेस्पिरेटरी सिस्टम में सबसे अच्छी इफ़ेक्टिव पोटेंसी होती है 6 CH।
6 CH पोटेंसी में आप यूज़ करिए कोई भी मेडिसिन, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। अगर नहीं मिलती है 6 CH में तो 30 CH में यूज़ करिए, बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। अगर आपको रेस्पिरेटरी सिस्टम से रिलेटेड कोई भी बीमारी है, कफ़ की प्रॉब्लम है, एलर्जी की प्रॉब्लम है, या ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम है, ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम है, निमोनिया के लिए भी बहुत ही इफ़ेक्टिव है। तो बच्चों को निमोनिया हो जाता है, बार बार होता रहता है, इसके लिए आप फेरम फॉस 6X दे सकते हैं, बार बार निमोनिया नहीं होता है। इपिकॉक बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है निमोनिया के लिए। पल्सेटिला, बेलाडोना, ब्रायोनिया, ये सब बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन हैं निमोनिया के लिए। दोस्तों मुझे ऐसा लगता है कि रेस्पिरेटरी सिस्टम से रिलेटेड बीमारियां जो होती हैं वो होम्योपैथिक मेडिसिन से बहुत ही ईजिली और बहुत ही अच्छी तरीके से ठीक हो जाती हैं और दोबारा नहीं होती। खासकर जो एलर्जी की प्रॉब्लम होती है, सांस में प्रॉब्लम होती है, हमें छींकें आती हैं, बार बार नज़ला होता है, जुखाम होता है, एलर्जी हमेशा बनी रहती है, इन सब चीज़ों के लिए तो होम्योपैथी बिल्कुल रामबाण जैसे काम करती है और पूरा जड़ से ठीक कर देती है। तो कभी आपको एलर्जी हो तो होम्योपैथी को ट्राई ज़रूर करें, एक बार यूज़ करके ज़रूर देखें। तो होम्योपैथिक मेडिसिन रेस्पिरेटरी ट्रैक के लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव है। अगर आपको रेस्पिरेटरी ट्रैक से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो, चाहे वो ब्रोंकाइटिस हो, चाहे वो ब्रोंकाइटिस हो, चाहे वो निमोनिया हो, ट्यूबरकुलोसिस में भी इफ़ेक्टिव है, चाहे वो एलर्जिक प्रॉब्लम हो, चाहे वो अस्थमा प्रॉब्लम हो, आपको ज़रूर होम्योपैथिक मेडिसिन एक बार यूज़ करना चाहिए। मैं आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो के नीचे एक लाइक का बटन दिया गया है तो उसको दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, और यहाँ पर एक रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन दिया गया तो उसको भी दबा दीजिए। उसके बगल में एक बेल आइकन है तो उसको भी दबा दीजिए। मैं ऐसे ही नॉलेजेबल होम्योपैथिक रिलेटेड, डिसीज़ से रिलेटेड वीडियोज़ लाता रहता हूँ, तो उसको देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों अगर आपको किसी तरह की बीमारी है तो मेरे चैनल में जाके बीमारी के बारे में जान सकते हैं और उसकी होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में जान सकते हैं। दोस्तों नीचे एक शेयर की बटन दी गई, तो अपने फेसबुक और व्हाट्सएप अकाउंट में ज़रूर इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। दोस्तों नीचे कमेंट सेक्शन है तो मैसेज ज़रूर कर दीजिएगा। दोस्तों इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भूलिएगा। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद, थैंक यू सो मच।